अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। है दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत होंगे। तो दोस्तों, आज माशाल्लाह से एक बहुत ही बेहतरीन व्लॉग है। आज माशाल्लाह से एक मेरे स्टूडेंट का कुरान मुकम्मल हुआ है माशाल्लाह से। तो उस बच्चे के लिए सभी लोग दुआ करिएगा कि ये बच्चा और तरक्की करे, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि हम दूसरे बच्चों को भी और हौसला दें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा।